नमस्कार, मैं हूं मितेश धनु और हमारा चैनल टेक सॉल्यूशन में आपका स्वागत है। तो हमारे इस चैनल के माध्यम से मैं आपके लिए हमारा पहला वीडियो लेके आया हूं जो अनबॉक्सिंग का है। कुछ सादे फोन का नहीं है, जो है आईफोन 13 जो एप्पल ने अभी अभी लॉन्च किया हुआ है। आपने अनबॉक्सिंग के बहुत सारे वीडियो तो देखे होंगे, लेकिन ये वीडियो सबसे अलग और हटके है, इसलिए हमारा वीडियो अंत तक देखना ना भूले। तो चलो, मैं आपका ज्यादा समय नहीं लेता और इसके अनबॉक्स कर दे। जस्ट आपने आईफोन 13 का लुक देख ही लिया है, तो इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि ये बॉक्स में क्या क्या आता है। ये सी टाइप कार्ड है जो ये एप्पल के साथ फ़ोन के साथ ही आता है, और ये जो है एक लोगो है इसका जो आप कहीं भी चिपका सकते हैं। और इसमें जो आ रहा है ये इसका पिन है जो आपको पता है इसका यूज़ क्या है। और दूसरी बात रहेगी ये, और जो पावर अडेप्टर है ये इसके साथ नहीं आता। आपको मैं दोबारा बता दूं, ये पावर अडेप्टर है, ये इसके साथ नहीं आता, ये बाहर से लेना पड़ता है, जिसकी कॉस्ट है 2000 रुपीज़। तो आपने आईफोन 13 का अनबॉक्सिंग भी देख लिया है और लुक भी देख लिया। तो आइए जानते हैं आईफोन 13 का स्पेसिफिकेशन। इसकी इंटरनल स्टोरेज जो है 128, 256 और 512 GB में अवेलेबल है। इसकी रैम जो है वो 4 GB है, जो कि कॉमन है। इसका नेटवर्क 2G, 3G, 4G और 5G है। ये फ़ोन जो है ये डुअल सिम है, एक जो है ई सिम है और दूसरा फिजिकल सिम। इसकी कैमरे की बात करें तो इसके बैक साइड में 2 कैमरे हैं, वो जो दोनों भी हैं वो 12-12 मेगापिक्सल के हैं, और फ्रंट वाला भी 12 मेगापिक्सल का है। ये मोबाइल जो है ये वाटर रेजिस्टेंट है। इसकी बैटरी जो है 3250 mAh की है। इसका जो डिस्प्ले है 6.1 इंच OLED का है। हमारा वीडियो आपको कैसे लगा ये कमेंट में बताना आप नहीं भूलिएगा, और हमारा चैनल लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जल्दी ही मिलते हैं आपको हमारे नेक्स्ट वीडियो में। बाय।